پہلے تو تم اس کی شادی کے خلاف تھی، یہ اچانک سے کیا ہو گیا؟ زہاب، تب بات اور تھی، اب آپ کے کاروبار سے اچھی خاصی آمدنی آ رہی ہے۔ جنید صاحب، آپ کا بچہ مجھے تنہائی اور ڈپریشن کا شکار لگتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، مجھ سے جو ہوتا ہے میں کرتا ہوں، آپ ہی کچھ مشورہ دیجیے۔ دیکھیے جنید صاحب، اگر آپ اسے وقت و توجہ نہیں دے سکتے ہیں تو میرا خیال یہ ہے کہ آپ اپنے اس بچے کو کسی اچھے ہاسٹل میں داخل کروا دیجیے۔ دیکھیے، یہ وقت بحث کرنے کا نہیں، میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ آپ کی بہن کی طلاق میری وجہ سے ہوئی، میں قصوروار ہوں، لیکن میں اس سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ تمہیں اپنے گھر والوں کے ساتھ آنا چاہیے تھا، ہم لوگ خاندانی اور شریف لوگ ہیں، اس طرح دروازے پہ کھڑے ہو کر کون اپنی بیٹیوں کے رشتے طے کرتا ہے؟ بچوں جیسی باتیں مت کرو، آخر کب تک یہاں بیٹھ کر امی کے تانے سنو گی تم؟ میں سب کچھ سن لوں گی، لیکن میں یہ شادی نہیں کروں گی۔ پچھلے 2 ماہ سے آپ کی مسلسل کمپلینز آ رہی ہیں، اور اسٹاف کا بھی کہنا یہ ہے کہ آپ اکثر ہاسپٹل سے غیر حاضر رہتے ہیں، اور ایک دو بار تو آپ ایمرجنسی میں کیسز چھوڑ کے چلے گئے ہاسپٹل سے باہر۔ پیشنٹ کی کمپلین بھی ہے، آپ نے ایک پیشنٹ سے تلخ کلامی کی؟ اٹ واز اے سائیکو کیس سر، اس بندے کو بات کرنے کی تمیز نہیں تھی۔ بات کرنے کی تمیز آپ کو بھی نہیں ہے، پیشنٹ اپنا سلوک جیسا بھی چاہے کرے، لیکن ڈاکٹر ہونے کے حساب سے آپ کا یہ لہجہ آپ کو زیب نہیں دیتا۔ جس ہاسپٹل میں آپ کام کرتے ہیں وہ اس شہر کا ایک نامور ہاسپٹل ہے، اور ہمیں اتنے غیر ذمہ دار میڈیکل اسپیشلسٹ کی ضرورت نہیں۔ یہ رہا آپ کا ٹرمینیشن لیٹر، اور فائنینس ڈپارٹمنٹ سے اپنے ڈیوز کلیئر کر لیجیے گا۔ سر، آپ ایسا میرے ساتھ نہیں کر سکتے، آپ مجھے ایک اور موقع دیجیے۔ آئی ایم سوری ڈاکٹر احمد، میں آپ کو دوسرا موقع نہیں دے سکتا، آپ کی کمپلینٹس بہت زیادہ ہیں، ہمیں اتنے غیر ذمہ دارانہ اسٹاف کی یہاں ضرورت نہیں ہے۔ ماموں، پلیز سمجھنے کی کوشش کریں، جس شخص کی وجہ سے میرا گھر برباد ہو گیا، میں اس سے شادی کیسے کر سکتی ہوں؟ یہ ناممکن ہے۔ نہیں بیٹا، سمجھنے کی کوشش کرو، دل پر پتھر رکھ کر یہ شادی کر لو، اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ ماموں؟ کم از کم آپ تو ان لوگوں کی حمایت مت کریں، آپ اچھی طرح سے احمد کی اصلیت جانتے ہیں، میں آپ کو سب کچھ بتا چکی ہوں۔ میں سب جانتا ہوں بیٹا، مجھے تمہاری ہر بات کا یقین ہے، ہر بات کا، لیکن میں بہت مجبور اور بے بس ہوں بیٹا، تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتا، اس لیے کہتا ہوں کہ میری بات مان لو، اس شادی کے لیے راضی ہو جاؤ، تاکہ میں سکون سے مر سکوں۔ کیسی باتیں کر رہے ہیں ماموں؟ اللہ کے بعد صرف آپ ہی تو میرا ایک سہارا ہے۔ اسی لیے تو کہہ رہا ہوں بیٹا، کل رات کو جو سہانا نے گھر میں تماشا کھڑا کیا تھا، وہ میں نے سب سن لیا تھا، سب سن لیا تھا میں نے۔
अगर तुम कुछ दिन और इस घर में रही तो इस औरत से कुछ बहित नहीं, ये तुम पर कोई खलीस बहतान लगाकर तुम्हारी जिंदगी अचीरन कर लेगी। इसलिए तो कह रहा हूं बेटा, मान जाओ। से शादी कर लो बेटा, शादी कर लो उससे। जिंदगी में औरत के लिए मर्द का साथ बहुत जरूरी होता है बेटा, यही फितरत का निजाम है। मर्द के बगैर औरत की जिंदगी ऐसे ही जैसे बगैर छत का मकान। बेटे, अहमर ने जो कुछ किया भूल जाओ, दरगुजर करो, यूं समझो ये तुम्हारे मामू की आखिरी ख्वाहिश है कि तुम्हारा घर फिर से बस जाए बेटा, फिर से तुम्हें एक छत एक सहारा मिल जाए। दिल के धागे पलकों से हमने बांधे, खुल ना जाए रिश्तों के कच्चे डांके। हुआ था एक बार प्यार का एतबार, कतरा कतरा गिरती तो बड़ा प्राउड फील कर रहा था, हर कोई हमारी तारीफ कर रहा था। और जो लड़कियां थी ना सर, बहुत जल्दी से उसने तुम्हें देख लिया, हर कोई तुम्हारी खूबसूरती की तारीफ कर रहा था। तुम्हें पता आज तुम कितनी खूबसूरत लग रही हो। कुछ तो मैं तुम्हारा करना चाहता हूं। तुमने जिस तरीके से मुझे और मेरे बेटे को मोहब्बत दी है उसका बदला तुम्हें उतार ही नहीं सकता। हाँ, जो माजी में तुमसे गलती हुई उन्हें आप भूल जाओ, इंसान से गलतियां होती है। तो मुझे तुमसे कोई शिकायत, तुमने मेरी बिखरी शख्सियत मेरा टूटा हुआ वजूद बिखरे घर को जिस तरीके से बचाया है कोई नहीं कर सकता था। इन सब के लिए मैं तुम्हारा बहुत मशकूर हूं। खाली आंखों से जैसे कोई
यकीन नहीं आ रहा। मैंने भी कभी नहीं सोचा था कि अपनी मोहब्बत को इतनी आसानी से चुने से छीन। और एक वो है, इद्दत के बाद अहमद से शादी भी कर ली। क्या शादी कर ली? सती का वक्त हो रहा है, तुम इसे लेके बाहर आओ, अहमद इंतजार कर रहा है। बड़ी खुश नसीब हो, बहुत आसानी से तुमने अपनी ख्वाहिश पूरी कर ली। उठो, अहमद इंतजार कर रहे हैं, चले। हाँ भाई, मैं मामू से मिलना चाहती हूँ। मिल लो, मगर कोई ऐसी वैसी बात मत करना जिनसे उनकी तबीयत खराब हो जाए। बेटे, अल्लाह ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा, बस तुम रोना मत। अहमर के साथ एक नई जिंदगी की इब्तदा करो। पिछली सारी बातों को, तलखियों को भूल जाओ बेटा। मुश्किल है माँ, बहुत मुश्किल है। मैं कैसे उस शख्स के साथ रह सकती जिसकी शक्ल तक देखना बर्दाश्त नहीं कर सकती? मैं कैसे उसके साथ पूरी जिंदगी गुजारूंगी? बेटे, तुम्हें बहुत सब्र, हौसले और हिम्मत से काम लेना होगा। एक अच्छी बीवी बन के दिखाना होगा। मेरी बात मानोगे ना? वादा करो मेरी बात मानोगे। चलो, लड़का कब से इंतजार कर रहा है, बाहर आओ जल्दी। मैं जा रही हूँ मामू। अल्लाह तुम्हें खुश रखे बेटा, अपना बहुत ख्याल रखना। कभी कभी मामू को अपनी खैरियत बताते रहना। तुम हमेशा मेरी दुआ में रहोगी। बस मैं तुम्हें रोता हुआ नहीं देख सकता। मत रो ना बेटा, मत रो। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ मामू, मेरी जात से हमेशा आपको दुख ही मिले, कभी कोई खुशी नहीं दे सकी आपको। जिंदगी भर इस बात का अफसोस रहेगा। नहीं लगी, नहीं बेटा। बेटियां दुख का नहीं, राहत का सबब होती है। तुम अपनी प्यारी सी, मासूम सी मुस्कुराहट से मेरे दिल को सुकून दिया करो। जैसे बचपन में मुस्कुराती हुई आकर मेरी गोद में बैठती थी,
और मेरे सीने पर ऐसा रख के सो जाती थी। बस रोना मत, रोना मत बेटा, मैं तुम्हारे चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट देखना चाहता हूं। मुस्कुराओ, मुस्कुराओ बेटा, मैं तुम्हें मुस्कुराता और रुखसत करना चाहता हूं। मुस्कुराओ बेटा, मुस्कुराती हुई जाओ यहां से। तुम्हारी मुंह दिखाई का तोहफा अच्छी है ना? तुम्हें याद है मैंने तुमसे बहुत पहले एक वादा किया था कि शादी की रात को मैं तुम्हें डायमंड रिंग दूंगा। देर ही सही, लेकिन आज मैंने अपना वादा पूरा कर दिया। मैंने कहा था ना तुम्हें हर हाल में अपना बनाऊंगा, तो देखो आज तुम मेरी दुल्हन बनकर मेरे सामने बैठी हो। दुनिया का कोई भी काम नामुमकिन नहीं होता, सिर्फ हिम्मत और हौसला होना चाहिए इंसान में। क्या हुआ, खुश नहीं हो तुम? मुझे तुम्हारे चेहरे पे वही खुशी और आंखों में वही मोहब्बत चाहिए। और हाँ, मैं ना तुम्हें ही रोता हुआ ना देखूं। कभी नहीं। मुझे वही नगीन चाहिए जो वो शर्माती थी, मुस्कुराती थी, खुश रहती थी। सिर्फ और सिर्फ मुझे चाहती थी, सिर्फ मुझे। थैंक यू नहीं कहूंगी। Like a good girl. बहुत थक गया हूं मैं, आज सुकून की नींद आएगी मुझे। बड़ी लंबी मुसाफत तय कर मैं यहां तक पहुंचा हूं आज। तुम्हें अंदाजा भी नहीं है कि तुम्हें हासिल करने के लिए क्या कुछ नहीं किया। सोच रहा हूं कि आज शुक्राने की दो रकात नफिल अदा कर। क्या देख रही हूं? कुछ नहीं। यकीन नहीं आ रहा। मैंने भी कभी नहीं सोचा था कि अपनी मोहब्बत को इतनी आसानी से चुने से छीन। तुम हमेशा के लिए मेरे पास हो, मेरे साथ हो। Thank you.
रही आपको ऐसे देखकर मुझे बहुत तकलीफ होती है। क्या हशर किया है आपने अपना? बस कर दें भाई, कब तक उस सदमे को दिल से लगा कर बैठेंगे? आप अपना बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखते, बिजनेस में भी कोई इंटरेस्ट नहीं रहा आपका, हादी को भी निग्लेक्ट कर रहे हैं आप। और एक वो है, इद्दत के बाद अहमद से शादी भी कर ली। क्या शादी कर ली? हाँ, मुझे अभी अभी पता चला है नगीन और अहमद की शादी का। ये तो होना ही था, उसी की वजह से तो बेवफाई की उसने आपके साथ। अब दोनों का मकसद भी पूरा हो गया, अब आप भी फैसला कर लें। फारिया एक अच्छी लड़की है, आपको बहुत खुश रखेगी। बात खुशी की नहीं है, बात एतबार की। और मेरा एतबार दुनिया के हर शख्स से उठ गया है। से बहुत पहले एक वादा किया था कि शादी की रात को मैं तुम्हें डायमंड खरीदूंगा। देर ही सही, लेकिन आज मैंने अपना वादा पूरा कर दिया। मैंने कहा था ना तुम्हें हर हाल में अपना बनाऊंगा। तो देखो, आज तुम मेरी दुल्हन बनकर मेरे सामने बैठी हो। मुझे वही नगीन चाहिए जो वह शर्माती थी, मुस्कुराती थी, खुश रहती थी। सिर्फ और सिर्फ मुझे चाहती थी। मिस्टर जुनैद, अपने दोस्त और अपनी एक्स वाइफ को मुबारकबाद नहीं दोगे? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे फोन करने की? जिस तरह मोहब्बत से और एहतराम से तुम उस जुनैद का नाम लेती थी, उसी तरह समझी। मैं कोई खिलौना नहीं हूँ जिसे तुम अपनी मर्जी से अपने इशारों पर चलाना चाहते हो। एक जीती जागती इंसान हूँ मैं। हासिल तो कर लिया तुमने, लेकिन मेरी मोहब्बत और तवज्जो कभी हासिल नहीं कर सकोगे। शुक्र है इस फर्ज से सुबुकदोश हो गए हम। अहमद के साथ उसके घर का कोई एक फर्द भी नहीं आया। ये अजीब बात है, कम से कम उसके साथ उसकी बहनों को तो आना चाहिए था। मुझे अकेला चलाया मुंह उठा के। अब बैठकर बातें करते रहो कि ये नाश्ता भी मिलेगा। बहुत भूख लग रही है, जाके नाश्ता लगाओ। जी। रहा बेटा। जी वो फोन करके बहन की शरीयत पूछ ले रहा मैं। जी मैं मालूम कर लूंगा। रघुआ परेशान ना हुआ करें, अब इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। इंशाल्लाह। जवाब का मुंतजर। आखिर जुनैद से शादी पर तुम्हें क्या इतराज है? हाय, उसने मुझे रिजेक्ट करकर नगीन का इंतखाब किया था।
For God's sake, भाई, मेरी भी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है। आपके कारोबार की खातिर मैं अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट तो दाव पर नहीं लगा सकती हूँ ना। तुम्हारी तीन मंगनियां टूट चुकी हैं। तो भाई मंगनी टूटने में मेरा क्या कसूर था? मैं मानता हूँ कि अहमद से मंगनी टूटने में तुम्हारा कोई कसूर नहीं था, लेकिन इसके अलावा जो तुम्हारी मंगनियां टूटी हैं वो सिर्फ तुम्हारी अपनी गफलत की वजह से। जुनैद को कोई लड़कियों की कमी नहीं है, इतना एस्टेब्लिश और समझदार बंदा है। आप पहले जुनैद से उसकी राय तो पूछ लें कि वो क्या सोचता है मेरे बारे में। समरा ने उसे राजी कर लिया, लेकिन उसकी एक ही शर्त है कि उसे इस सदमे से बाहर निकलने के लिए कुछ वक्त चाहिए, और मैं चाहता हूं कि इस दौरान तुम उससे मिलती रहो और फोन पे बात करती रहो ताकि वो जल्द से जल्द इस सदमे से बाहर निकल सके। वाओ भाई, आप मुझे एक ऐसे शख्स के सर पर मुसल्लत कर देना चाहते हैं जिसके दिलो दिमाग पर पहले से ही कोई और औरत सवार है। Try to understand भाई, मैं ऐसे अपनी जिंदगी नहीं गुजार सकती। कैसे रहूंगी मैं ऐसे शख्स के साथ, जरा सोचे। वक्त सबसे बड़ा मरहम। गहरे से गहरा घाव भी भर देता है, भूल जाएगा वो सब कुछ। तुम अपने एक फजूल से इतराज की वजह से एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हाथ से गवाई। तुम अपने आप को जहनी तौर पर तैयार करो। जरूरत नहीं है फोन करने की। आज तो मैं शुक्राने के दो नफल पढ़ूंगी कि उस मनुष्य से जान छूटी। आइंदा अगर कुछ हुआ ना उल्टा सीधा इस घर में कदम नहीं रखने दूंगी। पता नहीं क्यों अम्मी, मगर मुझे लगता है कि नगीन के साथ ज्यादती हुई है। नगीन जुनैद भाई को धोखा नहीं दे सकती। क्या मतलब है तुम्हारा? हम सब जानते हैं कि शादी से पहले वो उस लड़के को पसंद करती थी, और फिर जुनैद ने तो रंगे हाथों पकड़ा उस लड़के के साथ। फिर भी अम्मी मेरा दिल नहीं मानता। आपने देखा नहीं कल वो कैसे रो रही थी, कितनी मुश्किलों से राजी किया है उसको। अगर उसे अहमर में कोई दिलचस्पी होती तो वो चुपचाप हाँ कर देती। अरे सब ढकोसला है, जुनैद की दफा देखा नहीं था, रो रो के बुरा हाल कर लिया था उसने, और बाद में उसके आगे पीछे फिर के खिदमतें करती थी। जुनैद को तो कुछ नजर ही नहीं आता था उसके सिवा। ऐसी लड़कियां बड़ी तेज होती हैं मर्दों को काबू करने में। नहीं अम्मी मेरा दिल नहीं मानता, नगीन बेकसूर है। पहले क्या कम ज्यादती हुई थी उसके साथ जो रही सही कसर सोहना ने पूरी कर दी। किस कदर घटिया सोच है उस औरत की, मेरे और नगीन के बारे में ऐसा सोच भी कैसे सकती है। उसका तो दिमाग खराब हो गया, गुस्से में आकर कुछ भी उल्टा सीधा बोल देती है। तुम थके हुए आए हो, दफ्तर से जाके आराम करो, और नगीन के बारे में सोचने की कोई जरूरत नहीं, और ना ही तुम उसे फोन करोगे। आज से वो हमारे लिए मर गए और हम उसके लिए। अंगूठी कहाँ है? उतार के रख दी मैंने। क्या, क्यों उतार के रख दी? अगेन मुझे इस तरह नफरत से मत देखो। मैं तुम्हारी आंखों में अपने लिए मोहब्बत देखना चाहता हूं, नफरत। गौर से देखो मुझे, मेरी आंखों में आंखें डाल कर देखो, उसी तरह जिस तरह तुम पहले मोहब्बत से देखती थी। मैं तुम्हारी आंखों में अपने लिए मोहब्बत देखना चाहूँ, सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत। छोड़ो मुझे, क्या कर रहे हो तुम? क्यों? हम्म? मैं अपने लिए आप सुनना चाहता हूँ तुम्हारे मुंह से।
जिस तरह मोहब्बत से और एहतराम से तुम उस जुनेद का नाम लेते थे उसी तरह, समझी? मैं कोई खिलौना नहीं हूँ जिसे तुम अपनी मर्जी से अपने इशारों पर चलाना चाहते हो। एक जीती जागती इंसान हूँ मैं, हासिल तो कर लिया तुमने लेकिन मेरी मोहब्बत और तवज्जा कभी हासिल नहीं कर सकोगे। ऊंची आवाज में बात हो, अगर ऊंची आवाज में बात की ना तो इससे ज्यादा बुरा शक्ल, समझी? इंतजार करने की आदत नहीं है मुझे और ये सारी चीजें मुझे बहुत बुरी लगती है। ये तो कोई अच्छी आदत नहीं है। अच्छी हो या बुरी हो मुझे नहीं पता, बस मैं ऐसे ही अब सारी आदतों के साथ आपको एडजस्टमेंट तो करनी ही पड़ेगी। और कौन कौन सी बुरी आदतें आप में? बहुत सारी। जैसे कि? पहली ये कि जिद्दी, खुदसर, डोमिनेटिंग किस्म का इंसान, अपनी चीजों को लेकर बहुत हसास हूं। क्या ये सब कुछ सच है? नहीं, इतना भी बुरा नहीं है। कुछ अच्छी आदतें भी हैं मुझे, मसलन के झूठ नहीं बोलता, लड़कियों से दोस्तियां बहुत की हैं लेकिन फ्लर्ट किसी के साथ, और हाँ वादे का बहुत। तेरे वादे झूठे थे सच्चे वादे, सपने कच्ची नींदों के सपने। नहीं पहनी तुमने, मैंने कहा था ना तुमसे। रो क्यों रही हो अब तुम? हादी की याद आ रही है। हादी की या उसके बाप की? मजाक कर रहा हूं बाबा, मजाक कर। अब ऐसे गुस्से से मत देखो मुझे, मुझे अच्छा नहीं लगता। वैसे जुनैद की याद तो मुझे भी आ रही है, बड़ा अच्छा दोस्त था मेरा, तुम्हारी वजह से हमारी दोस्ती खत्म हो गई है। बैट नगीन, उसे हमारी शादी की खबर तो मिल गई होगी ना? लेकिन देखो मुबारकबाद नहीं दी उसने अभी तक। कोई बात नहीं, मैं उसे फोन करके हमारी शादी की मुबारकबाद दे देता हूँ। क्या कर रहे हैं आप? जुनैद को फोन क्यों कर रहे हैं? अरे भाई गुड न्यूज तो देनी होगी ना कि उसकी बीवी अब मेरी हो चुकी है। आप प्लीज उन्हें फोन मत करें, मेरा अब जुनैद से कोई ताल्लुक नहीं रहा है। आप क्यों बार बार उनका जिक्र करते हैं मेरे सामने? फोन तो मैं करूंगा भाई, क्या हो गया? देखो तो सही उसे कितना दुख पहुंचता है। हेलो। हेलो मिस्टर जुनैद, अपने दोस्त और अपनी एक्स वाइफ को मुबारकबाद नहीं दोगे? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे फोन करने की? अरे यार तुम्हारी खैरियत पूछने के लिए फोन किया, बहुत रंज हुआ होगा ना हमारी शादी की खबर सुनकर। मुझे कोई रंज नहीं है,
खबरदार जो तुमने दोबारा यहां मुझे फोन किया, जस्ट गो टू हेल। बेचारा, कितना दुख और कितनी तकलीफ थी ना इसकी आवाज में। बिल्कुल ऐसी हालत मेरी भी हुई थी नगीन, जब मैंने तुम्हारी और जुनेद की शादी की खबर सुनी थी। मिल गया सकून तुम्हें? अभी कहां नगीन, एक एक चीज का हिसाब लेना है मुझे तुम दोनों से। अगर आप फायरी आंटी से शादी करें तो मुझे हॉस्टल भिजवा देना, मैं यहाँ नहीं रहूंगा, वो मुझे पसंद नहीं है। क्यों वही हरकतें करती हो? देखो, मैंने तुम्हारी जुदाई में बहुत दुख और बहुत तकलीफें बर्दाश्त की, लेकिन अब तुम्हें मेरे दिल के सुकून के लिए मुझे खुश रखना ही होगा। देखो, हादी का नगीन से मोहब्बत करना एक फितरी अमल है, उसके साथ बचपन से ही अटैच था। तुम्हारे साथ एडजस्ट होने में थोड़ा तो वक्त लगेगा। मैं जुनेद के लिए नहीं रो रही थी, मैं हादी के लिए रो रही थी, और हादी से बात करने के लिए, उसे याद करने के लिए। मुझे दुनिया का कोई शख्स नहीं रोक सकता। तो फिर आज के बाद ना तुम हादी से बात करोगी और ना ही उससे मिलने की कभी कोशिश करोगी।